अस्सलाम वालेकुम। क्लास 11 चैप्टर नंबर 3 जिसका नाम केमिकल बॉन्डिंग है, इसका लेक्चर नंबर 2 अभी हम स्टार्ट करेंगे। और जो आज का हमारा टॉपिक है वो है नेचर ऑफ बॉन्ड इन टर्म ऑफ पोलिंग इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू। अब इसमें इस टॉपिक को अंडरस्टैंड सबसे पहले करते हैं। यहाँ पे नेचर ऑफ बॉन्ड का मीनिंग ये है कि बॉन्ड हमारे पास आयनिक है, पोलर है या नॉन पोलर। इन तीनों में से बॉन्ड कौन सा है ये उसकी नेचर होगी। इन टर्म ऑफ पोलिंग आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, लेक्चर नंबर 1 के अंदर हम लोगों ने डिस्कस किया था कि पोलिंग एक स्केल है जिसमें हम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को मेजर करते हैं। अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी हम चैप्टर नंबर 1 के अंदर लेक्चर नंबर 1 के अंदर डिस्कस कर चुके हैं। जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है ये भी हमने डिस्कस किया था कि अगर दो एटम ने बॉन्ड बनाया हुआ है तो उन दोनों एटम के दरमियान जो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, उन शेयर्ड इलेक्ट्रॉन को किसी एक एटम की ज़्यादा एबिलिटी होगी अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की, उसी एबिलिटी को हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू। तो बेसिकली हमने इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू की हेल्प से बॉन्ड को आइडेंटिफाई करना है कि कोई भी बॉन्ड वो आयनिक है, पोलर है या नॉन पोलर। ये बेसिकली हमारा टॉपिक है। तो जैसे कि यहाँ थोड़ा सा आपको मेन जो आप समझ लो कि किस तरह से आप आइडेंटिफाई करोगे, इसके लिए हमने ना एक टेबल सा बनाया हुआ है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस कितना होगा तो फिर बॉन्ड की टाइप कौन सी होगी, बॉन्ड की नेचर कौन सी होगी। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस, जिसको मैंने डेल्टा EN से शो किया है। डेल्टा मीन चेंज और EN मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू। तो यहाँ पे हमारे पास इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू का डिफरेंस दिया हुआ है और उसी की बेस पे बॉन्ड की टाइप कौन सी है, बॉन्ड की नेचर कौन सी है, वो हमने इस टेबल में लिखा हुआ है। तो यहाँ आप देख सकते हो ग्रेटर देन 1.8, अगर दो एटम जिन्होंने आपस में बॉन्ड बनाया हुआ है, अगर उन दोनों एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस 1.8 से ग्रेटर होगा तो बॉन्ड कैसा होगा, वो आयनिक इन नेचर होगा। क्या 1.8 से अगर ज़्यादा हुआ दो एटम का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस तो बॉन्ड आयनिक होगा। इसी तरह से बुक के अंदर 0.4 से 1.8 के दरमियान अगर दो एटम का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस होगा तो बॉन्ड कैसा होगा, पोलर कोवेलेंट बॉन्ड होगा। तो कोवेलेंट बॉन्ड, लेकिन होगा कैसा, पोलर कोवेलेंट बॉन्ड। अब यहाँ पे आप लोगों ने एक बात माइंड में रखनी है कि ये जो वैल्यू है ना, ये डिफरेंट बुक्स में डिफरेंट लिखी हुई है। तो मेरे ख्याल में जो ज़्यादा बेहतर है वो ये है कि यहाँ पे आप लिख लो 0.5 से लेके 1.8, इस वैल्यू के दरमियान में अगर दो एटम जिन्होंने आपस में बॉन्ड बनाया हुआ है, उन दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यूज़ का डिफरेंस इन दोनों वैल्यूज़ के दरमियान आएगा तो बॉन्ड पोलर होगा। और यहाँ आपने क्या वैल्यू कंसिडर करनी है, 0.5 से लेके 1.8। इसी तरह से अगर दो एटम जिन्होंने आपस में बॉन्ड बनाया हुआ है किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर, अगर उन दोनों एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यूज़ का डिफरेंस 0.4 होगा या 0.4 से लेस होगा तो ऐसे जितने भी कंपाउंड होंगे उनको हम क्या कंसिडर करेंगे, कंपाउंड के अंदर जो बॉन्ड होंगे वो कैसे होंगे, वो नॉन पोलर इन नेचर होंगे। अब यहाँ पे एक चीज़ आप लोगों ने देख ली होगी कि ये भी कोवेलेंट बॉन्ड है, ये भी कोवेलेंट बॉन्ड है, लेकिन यहाँ मेन डिफरेंस है पोलर एंड नॉन पोलर। तो जस्ट आपने ये वैल्यूज़ अगर याद कर ली तो इट्स मीन कि ये वाला टॉपिक आपका क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ एक और पॉइंट लिखा हुआ है कि अगर दो सेम एटम है, उन दोनों ने आपस में बॉन्ड बनाया हुआ है, इट्स मीन कि उन दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू डिफरेंस 0 होगा। अगर दो सेम एटम ने जहाँ भी बॉन्ड बनाया होगा वो कैसे होंगे, हमेशा वो नॉन पोलर होंगे, क्योंकि आप उन दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू का डिफरेंस लोगे तो वो 0 होगा, जो कि 0.4 से कम है। इट्स मीन कि हमारे पास बॉन्ड वो कैसा होगा, वो नॉन पोलर होगा। और ऐसे जितने भी कंपाउंड के अंदर ऐसे बॉन्ड्स होंगे वो बॉन्ड कैसे होंगे नॉन पोलर, और इक्वली उन्होंने इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग की होगी। ये बात यहाँ पे लिखी हुई है। इफ़ टू एटम हैव द सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, और सेम तभी हो सकती है अगर वो दोनों सेम एटम होंगे, दे शेयर इलेक्ट्रॉन इक्वली, वो दोनों इक्वली इलेक्ट्रॉन शेयर करेंगे, फॉर्मिंग अ नॉन पोलर कोवेलेंट बॉन्ड। यहाँ पे मैंने आपको ये बात बता दी है कि अगर दो सेम एटम होंगे उन दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस वैल्यू 0 होगा, और 0 क्या है, 0.4 या उससे लेस है, इट्स मीन के ऐसा बॉन्ड क्या होगा, वो क्या होगा, वो नॉन पोलर होगा। तो इसकी एग्जाम्पल यहाँ हमें दी हुई है नॉन पोलर की, कि एग्जाम्पल नंबर 1 है हमारे पास ऑक्सीजन मॉलिक्यूल O2। अब आपको ये बात पता है कि जो ऑक्सीजन होता है ना, एक ऑक्सीजन ने दूसरे ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड बनाया हुआ है। अब इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जितनी वैल्यू है उतनी इसकी है, जो कि इसकी 3.44। ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू कितनी होती है, 3.44। अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यूज नॉर्मली गिवन होती हैं पेपर के अंदर, ये आपको याद नहीं करनी पड़ती। और अगर ये भी ऑक्सीजन है तो इसकी भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू कितनी होगी,
3.44। इट्स मीन कि ये दोनों क्या है, सेम एटम है, इन दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू सेम है। तो ये बॉन्ड कैसा होगा, ये नॉन पोलर बॉन्ड होगा, क्योंकि 3.44 माइनस 3.44 इन दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यूज का डिफरेंस 0 आ रहा है। तो अगर 0.4 या 0.4 से लेस हो तो ऐसे बॉन्ड नॉन पोलर होंगे, इसलिए ऑक्सीजन एक नॉन पोलर कंपाउंड है। तो यही बात यहाँ पे लिखी हुई है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ ऑक्सीजन कितनी है, 3.44, और डिफरेंस दोनों का मतलब दिस माइनस दिस, जो बड़ी वैल्यू होगी उसमें से छोटी को माइनस कर दो। तो जैसे 3.4, एक की भी 3.4 है, दूसरे की भी 3.4 है, इन दोनों का डिफरेंस लिया तो क्या आया, 0। 0 किससे कम है, 0.4 से कम है। इट्स मीन कि यहाँ पे इक्वली इलेक्ट्रॉन शेयर हुए हैं। इक्वली तब होंगे शेयर इलेक्ट्रॉन जब दो एटम आइडेंटिकल होंगे, सेम होंगे। तो इसीलिए क्या लिखा हुआ है, इलेक्ट्रॉन्स आर इक्वली शेयर्ड। अगर इक्वली शेयर्ड है और दोनों एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू और डिफरेंस 0.4 या 0.4 से कम है तो वो नॉन पोलर होंगे। इसीलिए क्या लिखा हुआ है, बॉन्ड टाइप नॉन पोलर कोवेलेंट कंपाउंड। अब ये बात आपने माइंड में रखनी है, अगर पोलर है या नॉन पोलर है, मैं कोवेलेंट साथ बोलूं या ना बोलूं, तो आपके माइंड में ये बात होनी चाहिए कि या अगर कोई भी कंपाउंड में बॉन्ड पोलर हो या नॉन पोलर होगा वो कोवेलेंट ही। अब इसके बाद एक और एग्जांपल है पोटेशियम क्लोराइड की। अगर आपको ये टेबल याद है तो आप आसानी के साथ ये प्रिडिक्ट कर सकते हो कि ये जो कंपाउंड है, ये या इस कंपाउंड में जो बॉन्ड है वो आयनिक है या पोलर है या नॉन पोलर है। कैसे बोला, अब पोटेशियम जो है उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू 0.82 होती है, ये आपको गिवन होगी। फिर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ क्लोरीन उसकी 3.16 है। अब बड़ी वैल्यू क्लोरीन की है तो क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में से पोटेशियम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू को माइनस कर दो, जो कि यहाँ लिखा हुआ है। डिफरेंस कितना है, 3.16 जो कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू क्लोरीन की है, उसमें से माइनस कर दो पोटेशियम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो कि 0.82 है। इन दोनों का डिफरेंस लोगे तो 2.34 आ रहा है। अब 2.34 1.8 से भी ग्रेटर है, तो यहाँ से हमें पता चल गया ग्रेटर देन 1.8 से जिस भी बॉन्ड की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू का डिफरेंस होगा वो बॉन्ड कैसा होगा, वो आयनिक बॉन्ड होगा। इट्स मीन के KCl के दरमियान जो बॉन्ड है वो आयनिक इन नेचर है। आयनिक इन नेचर का मीनिंग ये होगा कि पोटेशियम ने अपना इलेक्ट्रॉन क्लोरीन को डोनेट कर दिया और क्लोरीन ने पोटेशियम से इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर लिया। अब यही बात मैंने यहाँ पे लिखी है कि सिंस 2.4 जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है वो 1.8 से ग्रेटर है, 2.34 जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू का डिफरेंस है वो 1.8 से ज़्यादा है। इट्स मीन के जो पोटेशियम वाला इलेक्ट्रॉन है वो क्लोरीन की तरफ ट्रांसफ़र हो गया है, क्योंकि जितने भी बॉन्ड आयनिक होंगे उसमें से जो मेटल होता है वो हमेशा अपना इलेक्ट्रॉन नॉन मेटल को डोनेट कर देता है। तो पोटेशियम मेटल है और क्लोरीन नॉन मेटल है, तो पोटेशियम ने अपना इलेक्ट्रॉन इसको दे दिया। इट्स मीन के ये बॉन्ड कैसा होगा, आयनिक। इसी वजह से क्या लिखा हुआ, बॉन्ड की टाइप क्या है, वो आयनिक बॉन्ड है। आयनिक बॉन्ड की मेन रीज़न हमें कहाँ से पता चली, इन दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू का डिफरेंस 2.34 है जो कि 1.8 से ग्रेटर है। तो सिंपली आपने ये टेबल याद रखना है। तो ये हमारे पास एक एग्जांपल आ गई नॉन पोलर की, ये आयनिक की आ गई, और यहाँ एक हमारे पास एग्जांपल है, एग्जांपल नंबर 3 पोलर बॉन्ड की। जैसे हाइड्रोजन क्लोराइड हमारे पास एग्जांपल है जहाँ पे हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.20 गिवन है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू ऑफ H इज इक्वल टू 2.20। और उसी तरह से क्लोरीन की यहाँ भी हमने देखी थी जो कि कितनी है, 3.16, यहाँ भी दी हुई है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू ऑफ क्लोरीन 3.16, इसकी ज़्यादा है तो इसमें से इसको माइनस कर दो, तो डिफरेंस कितना आ रहा है, 3.16 माइनस 2.20, 0.96। अब ये वैल्यू आपने ढूंढनी है कि यहाँ पे मौजूद है, यहाँ पे, ये यहाँ पे। अब आप देखो 0.96 इसके अंदर, इस रेंज के अंदर लाई करती है, 0.4 से ज़्यादा है, 0.9 जो है ये वाली वैल्यू, जो डिफरेंस है H और Cl की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का, जो कि आंसर हमारे पास 0.96 है, वो 0.4 से ग्रेटर, 1.8 से कम। इट्स मीन कि इस रेंज में लाई कर रहा है, तो बॉन्ड कैसा होगा, पोलर होगा। तो पोलर अगर मैं कहूँ या नॉन पोलर होगा वो कोवेलेंट। तो इट्स मीन कि HCl के दरमियान जो H और Cl के दरमियान जो बॉन्ड है वो कैसा होगा, वो पोलर कोवेलेंट बॉन्ड होगा। यही बात यहाँ पे लिखी है, सिंस 0.96 लाइज बिटवीन 0.4 एंड 1.8, इसकी बात हो रही है, 0.1 और 1.8 के दरमियान लाई कर रही है। इट्स मीन के जो क्लोरीन है उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, और क्लोरीन जो है वो हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट करेगा। आप यूँ समझ सकते हो कि बेसिकली ये यूँ होता है, H और जो Cl है,
अब यहाँ जो इलेक्ट्रॉन्स है ना, वो जो इलेक्ट्रॉन शेयर किए हुए, एक हाइड्रोजन का एक क्लोरीन का है, लेकिन क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होने की वजह से ये इलेक्ट्रॉन बराबर शेयर नहीं होंगे, ये इलेक्ट्रॉन क्लोरीन की तरफ ज़्यादा मूव कर जाएंगे, क्योंकि क्लोरीन की एबिलिटी इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू हाइड्रोजन। इसलिए क्लोरीन के ऊपर हम कहते हैं कि पार्शियल नेगेटिव चार्ज आ जाता है और हाइड्रोजन के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव, और ये बॉन्ड कैसा होगा, पोलर होगा। यही बात यहाँ पे लिखी हुई है। बॉन्ड की टाइप कौन सी है, पोलर कोवेलेंट बॉन्ड। और रीज़न क्या बताइए, इन दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस का जो इन दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यूज़ का डिफरेंस है वो 0.96 है, जो कि 0.4 और 1.8 के दरमियान लाई कर है, इसलिए बॉन्ड कैसा होगा, पोलर कोवेलेंट बॉन्ड। तो सिंपल आपने ये याद कर लेना है टेबल, तो इससे आप कोई सी भी एग्जांपल आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि वो आयनिक कंपाउंड है या फिर पोलर है या नॉन पोलर है, आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। कुछ में थोड़े बहुत एक्सेप्शनल केस भी हैं, वो भी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। आगे असेसमेंट आ रही है तो उसके अंदर ये चीज़ें जो रिमेनिंग है वो डिस्कस हम लोग कर लेंगे। अब ये जो टॉपिक है ये यहाँ पे ख़त्म हो जाता है, जो बेसिकली इस टेबल से रिलेटेड है, ये यहाँ तक ख़त्म हो गया। अब इसी के साथ एक छोटा सा और टॉपिक हमारी बुक के अंदर है, कोवेलेंट करैक्टर इन अ कंपाउंड। अब यहाँ पे सिर्फ कंपाउंड आपकी बुक में लिखा हुआ है, लेकिन आपने जब भी ये टॉपिक डिस्कस करना है या आपके पेपर में आ जाएगा तो आपने माइंड में क्या रखना है कि यहाँ पे ये आयनिक कंपाउंड की बात हो रही है। अब ये टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं कि कोई भी अगर बॉन्ड हम कहते हैं ना कि आयनिक है, जैसे कि मैंने इसकी बात की कि KCl जो है ना वो एक आयनिक बॉन्ड रखने वाला कंपाउंड है या आयनिक कंपाउंड है, तो ये बात आप माइंड में रख लो कि कोई भी आयनिक बॉन्ड या आयनिक कंपाउंड 100% आयनिक नहीं होता, उसमें कुछ ना कुछ कोवेलेंट करैक्टर भी होता है। सेम इसी तरह से कोई भी अगर मैं कहूँ ना कि कंपाउंड वो कोवेलेंट है तो वो 100% कोवेलेंट नहीं होता, उसमें थोड़ा बहुत आयनिक करैक्टर भी होता है। अब ये बात माइंड में रखोगे तो ये टॉपिक आपको समझ आएगा। तो यहाँ पे ये बात किसकी हो रही है, आयनिक कंपाउंड की। अब दोबारा टॉपिक को हम पढ़ते हैं, उसको डिस्कस करते हैं, तो मेरे ख्याल में ये थोड़ा सा आसान हो जाएगा। कोवेलेंट करैक्टर मतलब कोवेलेंट बॉन्ड थोड़ा सा किसके अंदर, आयनिक कंपाउंड के अंदर। मैंने इसीलिए कहा है कि यहाँ पे आपने सिर्फ कंपाउंड माइंड में नहीं रखना, यहाँ पे आपने आयनिक कंपाउंड को माइंड में रखना है कि हम आयनिक कंपाउंड की बात कर रहे हैं, और आयनिक कंपाउंड के अंदर थोड़ा सा है वो आयनिक कंपाउंड, नो डाउट कि वो आयनिक कंपाउंड है। आयनिक कंपाउंड मैं कह रहा हूँ इट्स मीन कि ये ऐसे कंपाउंड होंगे जिनमें 50% से ज़्यादा करैक्टर क्या होगा, आयनिक करैक्टर होगा। उसमें जो बॉन्ड की नेचर होगी वो 50% से ज़्यादा आयनिक होगी और 50% से कम क्या होगी, कोवेलेंट। और ऐसे जितने भी कंपाउंड्स हैं जिनमें आयनिक करैक्टर 50% से ज़्यादा होगा वो उनको हम आयनिक ही कंसिडर करते हैं। इवन बेशक आप 51% आयनिक करैक्टर हो, 49% कोवेलेंट करैक्टर हो, हम उस कंपाउंड को आयनिक ही कंसिडर करेंगे क्योंकि 50 से 1% ज़्यादा है वो। तो 2%, 3% जितनी भी 50 से ज़्यादा होती जाएगी इट्स मीन कि वो उसका आयनिक करैक्टर उतना ज़्यादा होता जाएगा। तो सबसे पहले तो आपने इस टॉपिक को क्लियर करना है कि कोवेलेंट करैक्टर इन अ आयनिक कंपाउंड, यहाँ आयनिक कंपाउंड माइंड में रखना है। अब इसकी डेफिनेशन है कि ये जो बात मैंने आपको बता दी है ना, तो ये आपके लिए बहुत आसान हो जाएगी। जैसे क्या लिखा हुआ है, कोवेलेंट करैक्टर इज द टेंडेंसी ऑफ एन आयनिक कंपाउंड। किसकी बात हो रही है कि किसी भी आयनिक कंपाउंड की ये टेंडेंसी कि वो कितना उसमें कोवेलेंट करैक्टर मौजूद है। ये बेसिकली कोवेलेंट करैक्टर के बारे में जो यहाँ हमने डिस्कशन की वो है। और कोई भी जो कंपाउंड आयनिक होगा उसमें कैटाइन जो मौजूद होगा, क्योंकि आपको पता है आयनिक कंपाउंड जितने भी होंगे उनमें एक कैटाइन होता है और एक एनाइन होता है। जो कैटाइन होगा उसके पास जो एनाइन है उसके इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की पावर जितनी ज़्यादा होगी ना, बॉन्ड उतना ज़्यादा आप समझ लो कोवेलेंट करैक्टर रखता होगा। इस बात को थोड़ा सा अंडरस्टैंड करते हैं विद द एग्जांपल, तो ये आसान हो जाएगा। तो क्या लिखा हुआ है इसकी डेफिनेशन के अंदर, कोवेलेंट करैक्टर इज द टेंडेंसी ऑफ एन आयनिक कंपाउंड। कोवेलेंट करैक्टर, यहाँ कोवेलेंट बॉन्ड नहीं है, ये कोवेलेंट करैक्टर है। कुछ लोगों के माइंड में ये आएगा कि ये कोवेलेंट बॉन्ड की बात हो रही है, हम यहाँ बात कर रहे हैं कोवेलेंट करैक्टर की। तो कोवेलेंट करैक्टर बेसिकली किसी भी आयनिक कंपाउंड की एक एबिलिटी है, एक टेंडेंसी है कि वो कोवेलेंट कंपाउंड की तरह कितना बिहेव कर सकता है। और उसकी वजह क्या होती है कि जो आयनिक कंपाउंड है उसमें जो कैटाइन मौजूद होगा उसकी पावर कि वो कितना
जो क्लोराइड मैं कह रहा हूँ, जो भी एनाइन होगा उसको कितना वो पोलराइज कर रहा है। अब जो पोलराइजिंग पावर होती है वो दो चीज़ों पे डिपेंड करती होती है, एक जो कैटाइन है उसके एटॉमिक साइज पे, और दूसरा उसके चार्ज या आप कह सकते हो ऑक्सीडेशन स्टेट। तो मैं इधर एक चीज़ बता रहा हूँ, अगर ये माइंड में रखोगे तो ये चीज़ें बहुत आसान हो जाएंगी। वो कैटाइन आयनिक कंपाउंड जो भी हो आपके पास होगा, अभी हम वैसे एग्जांपल के साथ इसको डिस्कस करते हैं। जो आयनिक कंपाउंड है उसके अंदर जो कैटाइन होगा उसमें कैटाइन का एटॉमिक साइज जितना कम होगा और चार्ज जितना ज़्यादा होगा, इट्स मीन के उस कैटाइन की पोलराइजिंग पावर उतनी ज़्यादा होगी, और जिस कैटाइन की पोलराइजिंग पावर जितनी ज़्यादा होगी उसका आयनिक कंपाउंड उतना ज़्यादा कोवेलेंट करैक्टर रखता होगा, या मैं ये कह सकता हूँ उसमें कोवेलेंट करैक्टर उतना ज़्यादा होता जाएगा और आयनिक करैक्टर उतना कम होता जाएगा, लेकिन 50% से वो कम नहीं होगा। ये डेफिनेशन के अंदर बात लिखी हुई है। फिर कौन से फैक्टर हैं जो कोवेलेंट करैक्टर को अफेक्ट करते हैं, वो मेन दो मैंने वैसे आपको बता दिए हैं। कोवेलेंट करैक्टर डिपेंड्स ऑन द पोलराइजिंग पावर ऑफ द कैटाइन। कैटाइन की कितनी पोलराइजिंग पावर ज़्यादा है ये उस पर मेन डिपेंड करता है, और पोलराइजिंग पावर दो चीज़ों पर डिपेंड करती है, वो मैंने आपको बता दी। एक हायर ऑक्सीडेशन स्टेट के कोई भी जो मेटल है आयनिक कंपाउंड के अंदर उस पर चार्ज कितना ज़्यादा, उसका ऑक्सीडेशन स्टेट कितना ज़्यादा है। तो याद रखो जितना ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा होगा पोलराइजिंग पावर उतनी ज़्यादा होगी, ये बात मैंने आपको बता दी है। और ग्रेटर पोलराइजिंग पावर काज मोर इलेक्ट्रॉन शेयरिंग इंक्रीजिंग कोवेलेंट करैक्टर। मतलब इस थर्ड पॉइंट का ये है कि किसी भी आयनिक कंपाउंड के अंदर जो कैटाइन होगा उसकी पोलराइजिंग पावर जितनी ज़्यादा होती जाएगी ना, वो कंपाउंड में कोवेलेंट करैक्टर को भी उतना ज़्यादा करता जाएगा। यहाँ मैं इसको आसान अल्फाज में ये कह सकता हूँ कि पोलराइजिंग पावर, ये जो है पोलराइजिंग पावर इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शन टू ऑक्सीडेशन स्टेट। ये बात आप याद रख लो। और जितना पोलराइजिंग पावर ज़्यादा होगा कोवेलेंट करैक्टर भी उतना ज़्यादा होता जाएगा। तो ये भी आप याद रख सकते हो, पोलराइजिंग पावर इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शन टू कोवेलेंट करैक्टर। किसी भी कंपाउंड में जो कैटाइन है उसके ऊपर चार्ज जितना ज़्यादा होगा, और चार्ज जितना ज़्यादा होगा एटॉमिक साइज जितना स्मॉल होगा, उसकी पोलराइजिंग पावर ज़्यादा होगी। जिस कंपाउंड में, जिस आयनिक कंपाउंड में कैटाइन की पोलराइजिंग पावर जितनी ज़्यादा होगी उसमें कोवेलेंट करैक्टर भी उतना ज़्यादा होगा। डायरेक्टली प्रोपोर्शन आप कह सकते हो। इसके अगर ट्रेंड्स की बात करें तो लेफ्ट टू राइट मूव करते हुए पोलराइजिंग पावर ज़्यादा होती है। पोलराइजिंग पावर क्यों लेफ्ट टू राइट मूव करते हुए पीरियड के अंदर ज़्यादा होती है? दो बातें मैंने आपको बताई हैं, वही आप माइंड में रख लो कि लेफ्ट टू राइट जाते हुए एक तो एटॉमिक साइज स्मॉल होता है लेकिन चार्ज डेंसिटी मतलब ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा होता है। इस चीज़ को हम एग्जाम्पल से अंडरस्टैंड करते हैं। लेकिन ट्रेंड्स एक दफ़ा पढ़ लो कि अक्रॉस अ पीरियड जब आप लेफ्ट टू राइट मूव करते हो कोवेलेंट करैक्टर इंक्रीज करता है। क्यों इंक्रीज करता है? लेफ्ट टू राइट जाते हुए पोलराइजिंग पावर ज़्यादा होती है। अब ये जो सारी बातें हैं ना, अगर ये आपको सही से समझ नहीं आई ना तो मैं एग्जाम्पल से ये चीज़ आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि हमारे पास एक एग्जाम्पल है एल्युमिनियम क्लोराइड। अब यहाँ पे जो एल्युमिनियम है ना, इसका ऑक्सीडेशन स्टेट या इसका जो चार्ज है वो +3 है, जो कि यहाँ लिखा हुआ है। ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ एल्युमिनियम वो +3 है। AlCl3 के अंदर एल्युमिनियम के ऊपर चार्ज +3 है। अब चार्ज +3 काफ़ी है, मतलब +1 भी नहीं है, +2 भी नहीं है, +3 है। चार्ज ज़्यादा है, इट्स मीन कि हाई पोलराइजिंग पावर है। अगर पोलराइजिंग पावर जितनी ज़्यादा होगी तो कोवेलेंट करैक्टर भी उतना ज़्यादा होगा। इट्स मीन के AlCl3 में कोवेलेंट करैक्टर काफ़ी हद तक ज़्यादा है। अब ये यहाँ तक हमने इसको डिस्कस कर लिया है। मैं थोड़ा सा साइड पे होता हूँ, आप लोगों ने इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लो। थोड़ा सा पोर्शन इसका रह गया वो हम साथ ही इसी के साथ डिस्कस करते हैं, लेकिन मैं एक दफ़ा थोड़ा सा साइड पे हो रहा हूँ। कोई अगर इन दो पोर्शन का स्क्रीनशॉट लेना चाहता है तो वो स्क्रीनशॉट ले ले। अच्छा जी, इस एग्जाम्पल में आपने एल्युमिनियम क्लोराइड में ऑक्सीडेशन स्टेट भी देखा, हाई पोलराइजिंग पावर भी देखी और कोवेलेंट करैक्टर भी देखा। इसी के साथ कंपैरिजन में मैग्नीशियम क्लोराइड को आपने थोड़ा सा फोकस इस पे करना है कि जो मैग्नीशियम क्लोराइड है इसमें मैग्नीशियम का ऑक्सीडेशन स्टेट है, सॉरी यहाँ मैंने Al लिख दिया है, ये बेसिकली Mg की बात हो रही है कि यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ Mg,
वो है +2। ये बात आप लोगों ने 9th क्लास में पढ़ी हुई है, क्योंकि मैग्नीशियम जो है वो 2A ग्रुप से बिलोंग करता है, तो उसका जो चार्ज है वो कितना है, वो +2 है। अब कंपैरिजन करते जाओ, यहाँ एल्युमिनियम का चार्ज है +3, वहाँ पे चार्ज है +2। इट्स मीन के एल्युमिनियम का चार्ज ज़्यादा है, जो हमने यहाँ बात की थी, हायर ऑक्सीडेशन स्टेट +3 है, उधर है कम। इट्स मीन के पोलराइजिंग पावर भी इसकी कम होगी। जितना चार्ज ज़्यादा उतना पोलराइजिंग पावर ज़्यादा, और जितना चार्ज कम उतनी पोलराइजिंग भी कम, और जितना पोलराइजिंग पावर ज़्यादा उतना कोवेलेंट करैक्टर भी ज़्यादा। अब आप कंपैरिजन करो, यहाँ चार्ज है +3 और यहाँ चार्ज है +2, और ये भी आपके पास एक आयनिक कंपाउंड है, ये भी आयनिक कंपाउंड है, लेकिन यहाँ पे एल्युमिनियम का चार्ज +3 है, वहाँ पे मैग्नीशियम का चार्ज +2 है। एल्युमिनियम का चार्ज है ज़्यादा, और एल्युमिनियम का एटॉमिक साइज़ कंपैरेटिवली मैग्नीशियम से स्मॉल होता है। इसका एटॉमिक साइज़ स्मॉल लेकिन चार्ज ज़्यादा। तो ये दो बातें जिसमें मौजूद हों उसकी पोलराइजिंग पावर उतनी ज़्यादा होती है, और जिसमें पोलराइजिंग पावर ज़्यादा हो उसमें कोवेलेंट करैक्टर भी ज़्यादा होता है, ये जो कोवेलेंट नेचर होती है वो भी ज़्यादा होती है। यहाँ मैंने फिर वही बार बार एग्जांपल लिख दी है दोबारा से, ये बेसिकली हाँ ठीक है, ये वाली बात तो ठीक लिखी हुई है। अच्छा ये देखो ज़रा कि यहाँ +2 चार्ज, यहाँ +3 चार्ज, यहाँ पोलराइजिंग पावर कम, यहाँ पोलराइजिंग पावर ज़्यादा, तो यहाँ कोवेलेंट करैक्टर भी ज़्यादा, ये कोवेलेंट नेचर भी ज़्यादा, यहाँ कोवेलेंट नेचर भी कम। तो आपको अगर मैं ये कह दूँ कि AlCl3 और MgCl2 में से ज़्यादा आयनिक कौन सा है और ज़्यादा कोवेलेंट कौन सा है, तो आप सिंपली कहोगे कि AlCl3 इसके पास कोवेलेंट करैक्टर ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू मैग्नीशियम क्लोराइड। लेकिन एक बात माइंड में रखनी है, AlCl3 भी आयनिक कंपाउंड है, MgCl2 भी आयनिक कंपाउंड है दोनों आयनिक, लेकिन जो AlCl3 है इसके पास कोवेलेंट करैक्टर ज़्यादा है लेकिन आयनिक थोड़ा सा कम है। मैग्नीशियम क्लोराइड के पास आयनिक ज़्यादा है लेकिन कोवेलेंट करैक्टर थोड़ा सा कम है। तो आयनिक कंपाउंड के अंदर कोवेलेंट करैक्टर बेसिकली किस वजह से आता है, इसके जो चार्ज होता है, ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, उसकी वजह से। तो एल्युमिनियम क्लोराइड जो है वो ज़्यादा कोवेलेंट करैक्टर रखता है एज़ कम्पेयर टू मैग्नीशियम क्लोराइड, और मेन रीज़न उसमें जो कैटाइन है, क्योंकि मैग्नीशियम यहाँ कैटाइन है और यहाँ एल्युमिनियम कैटाइन है, कैटाइन के ऊपर चार्ज जितना ज़्यादा होगा वो उतना ज़्यादा कोवेलेंट करैक्टर को इंक्रीज़ करेगा। ये बात हमने यहाँ पढ़ी है कि हायर ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ द कैटाइन ग्रेटर पोलराइजिंग पावर, जितना ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा हो गया पोलराइजिंग पावर ज़्यादा होगी, और उतना वो कंपाउंड उतना ज़्यादा आप कह सकते हो कि कोवेलेंट करैक्टर रखता होगा। और दूसरा ये बात देखो ना यहाँ पे पोलराइजिंग पावर ऑफ द कैटाइन, तो हमारा फोकस इस कंपाउंड में और इस कंपाउंड में कैटाइन पे होना चाहिए। अब जो कंक्लूजन है वो हमने देख ली है कि एल्युमिनियम क्लोराइड इज़ मोर कोवेलेंट देन मैग्नीशियम क्लोराइड। मैग्नीशियम क्लोराइड से ज़्यादा एल्युमिनियम क्लोराइड का आयनिक करैक्टर है, या इसके कोवेलेंट करैक्टर एल्युमिनियम क्लोराइड का ज़्यादा, मैग्नीशियम क्लोराइड का कम। इसका आयनिक करैक्टर कम लेकिन कोवेलेंट करैक्टर इसका ज़्यादा, उसका आयनिक करैक्टर ज़्यादा और कोवेलेंट करैक्टर कम। और मेन रीज़न वही है कि जो मैग्नीशियम है उसके पास पोलराइजिंग पावर कम है, एल्युमिनियम के पास ज़्यादा है। किसके साथ, अब देखो ना, इसमें भी क्लोराइड आइन है, उधर भी क्लोराइड आइन है, क्योंकि यहाँ पे Mg के साथ 2 क्लोरीन है, यहाँ 3 क्लोरीन है। ये बात तो आपको पता है ना कि इसके ऊपर +3 चार्ज है और वहाँ +2 चार्ज है, तो चार्ज को बैलेंस करने के लिए यहाँ हमने 3 क्लोरीन लिखे हैं, वहाँ 2 क्लोरीन लिखे हैं। आप क्लोरीन के नंबर को छोड़ दो, जस्ट एक क्लोरीन Al के साथ कंसिडर करो और एक ही क्लोरीन मैग्नीशियम के साथ, तब जो एल्युमिनियम है ये क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन की डिस्ट्रीब्यूशन को डिस्टॉर्ट करेगा, मतलब डिस्टर्ब करेगा। इसी डिस्टर्ब करने की पावर को किसकी भला, कैटाइन की पावर, एनाइन को डिस्टॉर्ट करने की, इसी को हम पोलराइजिंग पावर कहते हैं। मतलब अगर जिस तरीके से कैटाइन एनाइन के इलेक्ट्रॉन्स डिस्ट्रीब्यूट हैं उसको डिस्टर्ब कैटाइन करता है, मतलब अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, और वो अट्रैक्शन किस पे डिपेंड करती होती है, चार्ज के ऊपर। अगर चार्ज ज़्यादा हो तो जो एनाइन है उसके इलेक्ट्रॉन को ज़्यादा ये डिस्टॉर्ट कर सकता है, अपनी तरफ खींच सकता है। इसी वजह से जो स्मॉलर कैटाइन है
विद हाई चार्ज डेंसिटी उनके पास पोलराइजिंग पावर ज़्यादा होगी और उनका जो कंपाउंड के अंदर नेचर होगी उनकी वजह से वो क्या होगी, वो कोवेलेंट होगी। यही बात यहाँ लिखी हुई है कंक्लूजन में कि एल्यूमिनियम क्लोराइड इज मोर कोवेलेंट देन मैग्नीशियम क्लोराइड बिकॉज एल्यूमिनियम Al3 हैज़ हायर पोलराइजिंग पावर। हायर पोलराइजिंग पावर इस चार्ज की वजह से एंड डिस्टॉर्ट द इलेक्ट्रॉन क्लाउड ऑफ क्लोराइड आइन। इधर भी क्लोराइड आइन है, इधर भी क्लोराइड आइन है। मोर इफेक्टिवली इंक्रीजिंग इलेक्ट्रॉन शेयरिंग, जिससे क्या होगा कि जो क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है ना वो सिर्फ क्लोरीन के पास ही है नॉर्मल अगर आयनिक कंपाउंड की बात करें। लेकिन जैसे एल्यूमिनियम का साइज स्मॉल है और चार्ज डेंसिटी ज़्यादा है तो ये क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन क्लोरीन के पास नहीं रहने देगा बल्कि अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, क्योंकि चार्ज ज़्यादा है और एटॉमिक साइज स्मॉल है, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि एल्यूमिनियम क्लोराइड जो है वो ज़्यादा कोवेलेंट करैक्टर रखता है एज़ कम्पेयर टू मैग्नीशियम क्लोराइड। अब आपके पास जितने भी कंपाउंड दिए हो ना, जस्ट आपने ये देखना है कि चार्ज ज़्यादा किसका है और एटॉमिक साइज किसका स्मॉल है। ये मैं बात कर रहा हूँ कैटाइन की, तो उससे आप प्रिडिक्ट कर सकते हो कि कौन से वाला कंपाउंड ज़्यादा कोवेलेंट करैक्टर रखता है और कौन से वाला ज़्यादा आयनिक। मैं एक एग्जांपल और यहाँ आपको लिख के देता हूँ, ये आप लोग खुद ट्राई करना। जैसे थोड़ा सा मैं हिंट दे दूँगा आप लोगों को, जैसे NaCl है, इसका मैं कंपैरिजन करता हूँ KCl के साथ। अब अगर मैं आपसे ये पूछूं कि NaCl के पास ज़्यादा कोवेलेंट करैक्टर है या KCl के पास, तो आपने जस्ट फोकस किस पे करना है, कैटाइन के ऊपर, क्योंकि यहाँ भी Cl है यहाँ भी Cl है, इट्स मीन कि इस पे फोकस करना है। अब एक और चीज़ देखो ज़रा, सोडियम का चार्ज क्या है +1, इधर पोटाशियम का चार्ज भी +1 है, तो यहाँ पे चार्ज जो है वो दोनों का सेम है। इट्स मीन कि चार्ज की वजह से किसी का भी कोवेलेंट करैक्टर ना तो ज़्यादा होगा ना तो कम होगा। लेकिन इसका एटॉमिक साइज सोडियम का कंपैरेटिवली पोटेशियम से स्मॉलर होता है, तो इसका एटॉमिक साइज स्मॉलर, जिसका एटॉमिक साइज स्मॉलर होगा उसकी पोलराइजिंग पावर ज़्यादा होगी। इट्स मीन कि ये वाला जो है ये मोर कोवेलेंट करैक्टर रखता है, मोर कोवेलेंट। और ये जो होगा ना KCl, इसके पास लेस कोवेलेंट करैक्टर होगा। बस ये बात आप याद कर लो। ये मैंने आपको पीरियड के अंदर भी एग्जांपल बता दी हैं और ये ग्रुप के अंदर भी एग्जांपल बता दी हैं, ये आपकी बुक में दी हुई हैं। ये जस्ट मैंने खुद से एग्जांपल कंसिडर की हैं ताकि आपको ये बात भी समझ आ जाए कि अगर कैटाइन का चार्ज सेम हो तो फिर हम क्या देखेंगे, इनके एटॉमिक साइज़ को। जिसका एटॉमिक साइज स्मॉल होगा उसमें मोर कोवेलेंट करैक्टर होगा एज़ कम्पेयर टू दूसरे के जिसके पास कैटाइन का एटॉमिक साइज ग्रेटर होगा। तो यहाँ हम बेसिकली एटॉमिक साइज की बेस पे कोवेलेंट करैक्टर को बता रहे हैं। अभी मैं थोड़ा सा साइड पे हो रहा हूँ, तो इसका भी अगर किसी ने स्क्रीनशॉट लेना है तो वो स्क्रीनशॉट ले सकता है।